बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, सतगुरु महाराज की जय, सब सुंदर साथ की जय। वंदो सतगुरु चरण को, करो सप्रेम प्रणाम। अशुभ हरन मंगल करण, धनी श्री देव चंद्र जी नाम। श्री प्राणनाथ निज मूलपति, श्री मेहराज सुनाम। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को, पल पल करु प्रणाम। श्री तेज कुंवर श्यामा युगल को, पल पल करु प्रणाम। पिया जी को पल पल करु प्रणाम। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आज शोभा देखने का प्रयास करते हैं माणिक पहाड़ की हद में जो बड़वन मधुवन महावन आए हैं, और आगे माणिक पहाड़ को घेर कर जो वन की नहरों का फिरावा आया है। इन शोभा में आप शेरा जी, श्यामा जी और सखियों के संग रमन करने का प्रयास करते हैं आप पिया जी की मेहर से। तो आइए सुंदर साथ जी अपनी सुरता को कोमल जी में लेकर चलते हैं। तारतम का मौन जप करते हुए खुद को कोमल जी में रो देख रही है। खुद को कोमल जी में साक्षात विराजी हकी स्वरूप की सन्मुख रूप खुद को देख रही है। रूप पिया जी की चरणों में सिजदा कर रही है। उनके अलौकिक स्वरूप श्रृंगार को रूप अपने दिल में बसा रही है। पिया जी की नूरी बैठक, उनका नूरी श्रृंगार तो अपलक निहार रही है। पिया जी की मिहिर लाड, उनका इश्क, उनका जोश बाकी तो खुद को देख रही है। हद बेहद के ब्रह्मांड के परे दिव्य परम धाम में रंगमहल की दक्षिण दिशा में जवेरों की नहरों के आगे माणिक पहाड़ की सुंदर शोभा में माणिक पहाड़ को घेर कर आई महानद। इन महानद पर वो खुद को महसूस करती है आप पिया, शेरा जी, श्यामा जी और सखियों के संग। जब अर्शी मिलावा इन महानद की चांदनी पर कदम धरता है, तो इन समय महानद की अलौकिक शोभा कई कोट गुनी बढ़ जाती है। इन महानद की चांदनी की सुंदर शोभा कई कोट गुना बढ़ जाती है, और इन चांदनी पर सुंदर बैठकें सज उठती हैं। उन बैठकों में तो पिया संग विराजती है। इन महानद की चांदनी फूलों से सज उठती है, और सुंदर फूलों की बैठकें प्रकट होती हैं। पिया, शेरा जी, श्यामा जी इन नूरी बैठकों में विराजते हैं। संग में सखियां भी बैठती हैं, और सामने माणिक पहाड़ के सुंदर नजारे धनी हमको दिखला रहे हैं। माणिक पहाड़ की 12,000 भूम ऊंची विशाल शोभा, भूम दर भूम आई द्वारों की नूरी शोभा, चौखटे गुर्जों की शोभा, गोल गुर्जों की शोभा, चांदनी पर टापू महल की शोभा, और कैसी चांदनी से भूम दर भूम जल की धाराएं, विशाल धाराएं तले उतरती हुई, भूम दर भूम 12,000 जल की विशाल बेशुमार विशाल धाराएं भूम दर भूम तले उतरती हुई। माणिक पहाड़ की चांदनी पर है, और सामने जल की धाराएं बिल्कुल हमारे नजदीक आती विशाल धाराएं, और कैसे आखिरी धारा इन नहर में समाती हुई
और इन जल की धाराओं के साथ पक्षी भी सवार होके आते हुए सुंदर नूरी शोभा, और आड़ी खड़ी नहरों की सुंदर शोभा, भूम दर भूम नहरों की सुंदर शोभा। वह पल दिल में आते हैं जब 12,000 भूम ऊपर इन नहर पे नहर नहर से होके रूप माणिक पहाड़ की संपूर्ण परिक्रमा करती हुई शोभा को निरखती है। भूम दर भूम आसमान की ऊंचाइयों में इन नहरों की सुंदर शोभा, उतरती जल की शोभा, नहरों की सुंदर शोभा। रूह उन रोमांच को अनुभव कर रही है जब वह पिया संग इन ऊंची नहरों में हास विलास करती है, जल क्रीड़ा के सुख लेती है और ऊंचे अतंत हिंडोलों में छठी चांदनी पर झूम। कोई हिंडोला 12,000 भूम ऊपर से आता हुआ, तो कोई 11,000 भूम से आता हुआ। ऊंचे अतंत विशाल ये हिंडोले और बेशुमार विशालता लिए एक एक हिंडोले में आप श्रीराज जी, श्यामा जी और सखियां बैठे हुए, और ऊपर से जल की धाराएं, जल की महीन महीन बूंदियां भिगोती हुई, और ये बूंदियां जब रूह को स्पर्श करती हैं, पिया के नूरी अंगों को स्पर्श करती हैं, तो फूल बनके खिलखिला उठती है। इन समय कोई भी झूला खाली नहीं है, सभी घेर कर आए हिंडोलों की हारे, उनमें झूलती धाम के नूरी सरों, हिंडोलों की मधुर आवाज, पिया पिया तू ही की गुंजार। पिया के आशिक खिलौने उमड़ पड़ते हैं और इन लीला का दीदार करते हैं। कैसे पशु पक्षी उमड़ कर इन लीला का दीदार करते हैं। घोड़े उड़कर, तो कभी घोड़ों पर बैठकर माणिक पहाड़ की संपूर्ण शोभा को देखना। टापू महल, ताल की शोभा, दहलानों की शोभा, बेशुमार बाग बगीचे जो चांदनी पर आए हैं, बुर्जों के कुंडों की शोभा, आगे भूम दर भूम गिरती जल की धाराएं, और इन कुंडों ने आपस में मिलान किया, उन मिलान में नहरों की शोभा, सुंदर नूरी शोभा का दीदार। इस शोभा को निरख कर पिया संग रूह चलती है महानद की पाल में, और वहां से जल की शोभा को नजदीक से देखना है तो भूम भर की सीढ़ियां उतरकर तले उतरती है। कुछ सखियां नौकाओं में सवार होकर इन महानद में पिया संग रमन करती हैं। उन समय जल के जीव भी उछल उछल कर इन लीला का दीदार करते हैं, और कैसे पिया के ऊपर छतरी कर रही हैं। फूलों की सुंदर शीतल सुगंधित छाया करते हुए जल के जीव पिया को बेशुमार करतब करके रिझाते हुए विशाल नद की शोभा, जल रोस पाल पर थंबों की नूरी हारे, नूरी मेहराबे, और इन मेहराबों में हिंडोलों की शोभा। ये महानद के ऊपर एक चांदनी हो जाती है। उन चांदनी की तले हिंडोलों में झूलना, नद के ऊपर, विशाल महानद के ऊपर, जल के ऊपर झूलने के आनंद, उन रोमांच का अनुभव वो करती है।
शोभा को निरख कर पुनः इन महानद की चांदनी पर आए और अब पिया दिखा रहे हैं, घेर कर आए। जो इन महानद की हद में घेर कर वन आए हैं, उन वनों की अलौकिक शोभा। रंग महल, होश को सर, 24 सांस का माहौल और माणिक पहाड़ एक सीध में दक्षिण दिशा में ये शोभा हुई। घेर कर जो माणिक पहाड़ की हद आई है, उनमें बड़ोवन, मधुवन और महावन की शोभा आई है। और माणिक पहाड़ से अगले फिरावे में, अगली परिक्रमा में वन की नहरों की सुंदर शोभा आई है। तो इन शोभा के दर्शन रूह कर रही है। जवेरों की नहरों के साथ लगती सबसे पहले बड़ो वन की सुंदर शोभा। इन बड़ो वन की एक ही भूमि 12,000 भूमि समाहित है। बड़ो वन से आगे, बड़ो वन से दुगनी जगह, दुगनी ऊंचाई में मधुवन की शोभा। इनकी दो भूमि, एक एक भूमि में 12,000 भूमि समाई है। मधुवन से आगे महावन की शोभा, इनकी 4 भूमि और एक एक भूमि 12,000 भूमि। और माणिक पहाड़ के अगले फिरावे, माणिक पहाड़ की जो घेर कर महानद आई है, उससे 1 करोड़ कोस की दूरी पर एक महानद और आती है। इन दोनों के मध्य जो 1 करोड़ की चौड़ी और गोलाई में घेर कर जगह आई है, इनमें वन की नहरें आई हैं। ये वन की नहरें, इनमें जो वृक्ष आए हैं, उनकी 5 भूमि, एक एक भूमि 12,000 भूमि, तो टोटल 60,000 भूमि। तो इस तरह से जवेरों की नहरों पे खड़े हैं। जवेरों की नहरों का जो आखिरी नहर है, आखिरी महानद है, उन महानद से लेकर 2 करोड़ 36.5 लाख कोस की दूरी पर दूसरी महानद। इन हद में दक्षिण दिशा में तो माणिक पहाड़ की शोभा हुई। घेर कराई फिरावे में बड़ो वन, मधुवन और महावन की शोभा आई है। तो इन जवेरों की नहर से खड़े होकर इन हद में आए वृक्षों की शोभा देखते हैं, तो हमें वनों की चढ़ती सीढ़ियां, पहली सीढ़ी बड़वन की, फिर मधुवन की, महावन की और आगे शोभा देखेंगे वन की नहरों की। वन की नहरों का फिरावा, इसके आगे वन की नहरों की सुंदर शोभा। और इनमें आए वृक्ष 5 भूम, तो वनों की चढ़ती सीढ़ियां, बड़वन, मधुवन, महावन और आगे वन की नहरें, सुंदर नूरी शोभा, वन की चढ़ती सीढ़ियां। और इस शोभा को फेर कर देखिए, ध्यान से देखते हैं, धनी मेहर से दिखला रहे हैं कि तले की भूमिका में जब नजर जाती है, तो वहां बेशुमार नहरें, जबच्चों की शोभा नजर आती है। ऊपर की ओर नजर जाती है, तो यहाँ पर वन की मोहल आती। सीढ़ियां कह रही है कि वनों की चढ़ती सीढ़ियां, लेकिन यहाँ पर ये चढ़ती सीढ़ियां मोहलातों की तरह शोभायमान, भूम दर भूम दरवाजों की सुंदर शोभा, चौखटे गुर्जों की सुंदर शोभा। एक एक चौक के ऊपर माणिक पहाड़ की हवेली का बेशुमार विस्तार। इन एक हवेली के भीतर जाते हैं तो घेर कर मोहलाते, एक थम की हार 2 गली, ठीक मध्य में कमर भर ऊंचा चबूतरा, चबूतरे की किनार पर थम, उनमें भी हिंडोले। एक महल में जाते हैं तो मंदिर, मंदिर में जाते हैं तो कोठरिया।
और इन कोठरियों में भी जो थंब आए हैं उनमें एक एक महल का विस्तार। तो इस तरह से जो वनों की चढ़ती सीढ़ियां हमें नजर आ रही हैं, जवेरों की नहरों से खड़े होकर इन वन की सीढ़ियों का दीदार। बड़ोवन पहली सीढ़ी के रूप में, मधुवन दूसरी, महावन तीसरी और चौथी सीढ़ी वन की नहरें। सुंदर चढ़ती सीढ़ियां, भूम दर भूम वनों की मोहलातों के सुंदर दीदार। और वन की नहरों में तो 32 हास बताए गए हैं। बड़ी रांग छोटी रांग की माफक 32 सांस। तो इन वन की नहरों की शोभा को रू राज्य की मेर से निरख रही है। कैसे हास हास में सुंदर शोभा इन वनों की। माणिक पहाड़ की हद के आगे अगला फिरावा, अगली परिक्रमा वन की नहरों की 1 करोड़ कोस की तो चौड़ाई और घेर कर धाम परम धाम को घेर कर आई है। तो इन सुंदर नूरी शोभा का दीदार तो फेर आप पियासन कर रही है। इन सुंदर नूरी शोभा के दर्शन। बड़ोवन, मधु, महावन, आगे वन की नहरें। इन सुंदर शोभा को, इस सुंदर शोभा में धनी संग विहार करना। तो देखेंगे माणिक पहाड़ की हद में घेर कर जो विशाल जगह आई है, और आगे वन की नहरों में जो जगह आई है। माणिक पहाड़ की हद में 2,36,50,000 कोस की जगह, और वन की नहरों में उन स्थान पर जो हद है वो हद है 1 करोड़, 1 करोड़ कोस की चौड़ाई लिए। तो इन हद में लंबाई तरफ 1200 कोस के अंतर पर विशाल नहरें घूमी। 1200 कोस के अंतर पर उस चौड़ाई तरफ भी 1200 कोस के अंतर पर नहरों की शोभा आई। तो माणिक पहाड़ की हद और वन की नहरों की हद, इनमें 1200 कोस के लंबे चौड़े विशाल चौकों की सुंदर शोभा होती है। 1200 कोस की लंबी चौड़ी विशाल चौक। रो इन चौक में आप पिया शिराजी, श्यामा जी और सखियों के संग जब आती है, तो इन कमर भर ऊंचे चबूतरे पर, इन चौक के ठीक मध्य में कमर भर ऊंचा चबूतरा है। इन चबूतरे पर रो खुद को देख रही है। चबूतरे के ठीक मध्य में एक विशाल थड़ जाता हुआ, उस चबूतरे को घेर कर बेशुमार बाग बगीचे, नहरें, जगच्ची। ये नहरें, जगच्ची, बगीचे एक ही भूमि का विस्तार लिए हैं। चारों दिशाओं में नहरें, चारों कोनों में चबच्ची। इन चबच्चों से उठती 5-5 फव्वारे। वृक्ष का थड़, वृक्ष की बढ़ती मेहराबे, नहरों की शोभा, चबच्चों की शोभा। ये शोभा सिर्फ तले की भूमिका में, ऊपरा ऊपर वनों की सुंदर मोहलाते, वनों की सुंदर दरवज्जी, झरोखों की सुंदर शोभा, चौखटे गुर्जों की सुंदर शोभा, रंगों नगों में झिलमिलाती ये शोभा। बेशुमार रंगों नगों में, फूलों पत्तियों में, नूरी फूलों पत्तियों से बनी ये शोभा। फिर कर इन शोभा को देखा तो सुंदर नूरी शोभा। 1200 कोस के लंबे चौड़े चौक, चौक की चारों दिशाओं में नहरें, पुलों की शोभा। 400 कोस की विशाल चौड़ाई लिए ये नहर, 100 कोस में नहर, और 133 कोस में पालों की सुंदर शोभा।
133 कोस में नहर, 133 कोस में पालों की शोभा, ठीक मध्य फुलवाड़ी और दाएं बाएं रोसों की शोभा, सुंदर बैठकी सजी इन पालों पर, ठीक मध्य में चबूतरा, चबूतरे पर विशाल वृक्ष, और इन वृक्ष ने आगे बढ़कर पास में आए वृक्षों के चबूतरों से एक मिलान किया है। तो पहले ही मिलान में ये नहरें, चबच्चे, छोटे बगीचे सब ढक जाते हैं और ऊपरा ऊपर एक एक चौक के ऊपर एक एक हवेली का विस्तार माणिक पहाड़ की। तो हम धनी संग बड़ो वन की चांदनी पर है, बड़ो वन की भूमों में है। तो बगियों पे सवार होगी या घोड़ों पे सवार होगी, हम दौड़ते हुए वन की नहरों तक जा सकते हैं। एकल मिलान चांदनी का माणिक पहाड़ की हद में आए जो वन आए हैं और जो वन की नहरों में वन आए हैं, उनका एकल मिलान दौड़ते हुए आ जा सकते हैं। माणिक पहाड़ की हद में 3 सीढ़ियां दिखाई देती हुई बड़ो वन, मधुवन, महावन, और चौथी सीढ़ी के रूप में वन की नहरें सुंदर शोभायमान होती है। इन शोभा को आप पियस रूप फेर फेर में रख रही है, कैसी सुंदर नूरी शोभा। जवेरों की नहरों पे खड़े होकर माणिक पहाड़ की शोभा देखना, घेर कर आए हद में वनों की सुंदर शोभा को देखना, आगे वन की नहरों की शोभा को देखना, और रंग महल की ओर नजर जाती है तो 24 आस मोहल्लात की सुंदर शोभा, और नजर जवेरों की नहरों की ओर जाती है तो कैसी रंग महल की ओर भी उतरती सीढ़ियां, माणिक पहाड़ की ओर भी उतरती सीढ़ियां, 64, 32, 16, 8 और 4, उतरता जल सुंदर नूरी शोभा ली, एक एक पत्ती, एक एक माहौल, एक एक थम में जल चलता हो, सुंदर नूरी शोभा, और इनकी जल की बूंदियां आपको भी भिगोती हो। खुद को देखती है इन माणिक पहाड़ की महानद की चांदनी पर, और दोनों ओर देखते हैं वनों की सुंदर शोभा। कैसे सुंदर नूरी शोभा लिए ये वन, माणिक पहाड़ के दोनों ओर इन वनों की हद, ऊपरा ऊपर इनके छज्जे कठेड़े नजर आते हुए, और उनसे झांकते बेशुमार पशु पक्षी लीला का आनंद लेते हुए। और इन चौकों में धनी संग रमन करना, कभी चबूतरों पर बैठना तो कभी नहरों में जल लटका कर बैठना, तो जल भी कैसे चरणों को चूम रहा है, सहला रहा है। इन चौक में जब कभी पिया संग आए तो फूल भी, वृक्ष भी झूम उठते हैं और फूलों की बरखा कर उठते हैं। नहरी चबच्चों में झीलन के सुख, जल कीड़ा के सुख, और इन वन की मोहलातों में, ये जो बड़ो वन, मधुवन, महावन, आगे वन की नहरों में ऊपरा ऊपर फूलों की मोहलाते हैं। इन मोहलातों में पिया संग खुद को देखना, कैसी पिया नूर की चौकी पर चरण रख के सुखदाई सेजा पर विराजते हैं। हम सब धाम की लाडलियां लाहुद की भी उनके संग विराजती हैं, उनसे मीठी मीठी बातें करती हैं। उन समय उनकी अलौकिक छप तो एकटक में रखती है। माणिक पहाड़ की सुंदर शोभा, इन वन की चांदनियों की सुंदर शोभा, रुख खुद को देखती है इन वनों की चांदनियों पर,
सबसे पहले बड़ों वन की चांदनी पर वो खुद को महसूस करती है 12,000 भोम ऊंची ये बड़ों वन की चांदनी। इन चांदनी पर खुद को देखना। आगे मधुवन की जो चांदनी आई है 24,000 भोम ऊंची। महावन की चांदनी पर आए तो 48,000 भोम ऊंची। आगे वन की नहरों में आए तो 60,000 भोम ऊंची। इन चांदनी में पिया संग वो विराजती है। वन की नहरों पर 60,000 भोम ऊपर फूलों की एकल चांदनी और वन की नहरें 32 हांसों में शोभायमान। तो नीर सागर के सन्मुख वन की नहरों की चांदनी लाल रंग में खिली खिली, लाल फूलों से खिली खिली। नूर सागर की हद में सफेद रंग में झिलमिलाती हुई। तो श्याम सागर की, मधु सागर की हद में श्याम रंग में झिलमिलाती हुई। 8 सागरों की किरणें रंग महल तक जाती हुई, उनकी रंगों नगों की जोत रंग महल तक जाती हुई। 8 सागर, 8 झील। इन वन की नहरों से बड़े राग की तरफ देखा तो वन की नहरों से एकल मिलान करती छोटी राग आगे बड़ी राग की बेशुमार ऊंची अतंत शोभा। और रंग महल की ओर देखा तो दक्षिण दिशा में माणिक पहाड़ की शोभा और घेर कराई हाथ में वनों की उतरती सीढ़ियां। सुंदर मोहलाते रंगों नगों में झिलमिलाती हुई फूलों की सुगंधी के बेशुमार बोल, सुगंधी की बेशुमार झोंकी और छोटी छोटी तितलियों की गुंजार, पशु पक्षियों की पियो पियो तुही तुही की गुंजार। तो इन वन की नहरों की चांदनी पर, वन की नहरों की सुंदर चांदनी पर पिया संग विराजे। वनों की इन सुंदर चांदनी पर रंग बिरंग खिलती ये चांदनी रंगों नगों में शोभा लिए। इन फूलों की चांदनी पर आसमान की ऊंचाइयों के तले बादलों के पास बिल्कुल सन्मुख इन 60,000 भूम ऊपर फूलों की एकल गिलम बिछी हुई रंगों नगों जवेरों से झिलमिलाती ये चांदनी और उन पर फूलों की सुखदाई बैठ के प्रकट हो रही है और पुकार उठती है, पिया जी आइए ना विराजी, शिरा जी श्यामा जी। फूलों की सुंदर नूरी चौकी पर चरण रखकर इन सिंहासन कुर्सियों पर विराजते हैं। गिर कर हम सब सखियां भी विराजती हैं। इन समय पिया जी के अलौकिक स्वरूप श्रृंगार करो अपलक दर्शन कर रही है। आप भी शिरा जी श्यामा जी का दीदार। पिया जी की मोहनी सूरत मुस्कुराते लब, उनका नूरी मुखार पे प्रसन्नता ली रूहों पर सदैव प्रसन्न लाड इश्क बरसाता हुआ। उनके शीश कमल पर सिंधिया रंग चढ़ाव की पाग, माथे पर तिलक की सोनी शोभा, नैनों की शोभा, भुवों की सुंदर शोभा। पिया जी की नाजुक नाजुक नासिका, उनकी गाल गुलाबी पर लिए, उनकी सुंदर हो नूरी हो। छुटी की सुंदर शोभा, श्रवण अंग उनमें आई बालाई। नासिका में बेसर संपूर्ण श्रृंगार फूलों से सजता हुआ। पिया जी मुस्कुरा उठते हैं रूप को देखकर। पिया जी के नूरी इन मुखार बिल के दर्शन वो कर रही है। और पिया जी जब अपने हाथों से पाक संवारते हैं
तो उन समय की शोभा कैसी रूहों को रिझावन खाते पाक के पेज बड़े ही प्यार से पिया जी बड़े ही चतुराई से कि मेरी रूहें प्रसन्न हो। एक पेज में आधा फूल तो दूसरे पेज में पूरा फूल होता हुआ नूरी चेतन फूल कभी खिल रहा है तो कभी एक कली की तरह सुंदर नूरी शोभा झिलमिलाती शोभा कलंगी डुगडुगी की नूरी शोभा एक हो तो पाक की सुंदर शोभा दूसरी ओर पिया जी के नाजुक नाजुक हंस कमल उनकी अंगुलियां अर्श की गोर रंग में लालिमा लिए नखों का तेज मुंदरियों का तेज और कलाई अंग में पहुंची कड़ी का सुंदर शोभा और उनकी बाजू पर जब हिल रहे हैं तो कितनी सुंदर शोभा और पिया जी के कंठ में आई सुंदर हार उनकी हिड़िया पर विराजते हुए श्वेत रंग जामे पर आसमानी रंग की पिछोड़ी में से झलकते हुए और उनके नूरी घुघराले केश कांधे अंग तक आते हुए कमर में नीलो न पीलो बीज के रंग का पटुका जामा काड़े अंग तक आया है। उस जामे में से झलकती पिया जी की इजार सुंदर नूरी शोभा और पिया जी के चरणों की नूरी दीदार वही किशोर अति सुंदर उनके कदम भी उन्हीं माफक झांझरी घुंघरी कावी कडली की सुंदर शोभा वो अपलक श्री राज्य के इन स्वरूप को नख से शिख तक इन स्वरूप को अपलक निरख रही है एक टक निरख रही है। पिया जी मुस्कुरा उठते हैं अपनी रूह की इन लाड पर इन अदा पर और रूह की नजर मोड़ते हैं श्यामा जी की ओर मेरी श्यामा महारानी उनका हंसता मुखार बिंद उनके नयन रूहों पर लाड बरसाते शीश कमल पर राखड़ी की सुंदर शोभा स्वर्ण पटिका की सुंदर शोभा और उन पर आई सिंधिया रंग जड़ाव की सुंदर महीन साड़ी उस साड़ी में से झलकती राखड़ी उनके कानों की कुंडल और हीरे अंग पर विराजी उनकी हार कंठसरी हारों की शोभा रानी हार की शोभा डुगडुगी की शोभा श्याम रंग जड़ाव की कंचु की और हारों की सुंदर शोभा साड़ी में से झलकती हुई और एक बड़ी ही प्यारी शोभा उनकी नूरी नूरी शाम की उनकी चोटी बल खाती लहराती पीठ पर पीठ की सुंदर शोभा गोल बन में कंचुकी के बंद हारों के फंदर ये सब शोभा साड़ी में से झलकती हुई अति प्रिय लग रही है। श्यामा महारानी जी की नाजुक नाजुक खस कमल उनमें आई मुंदरिया नखों का तेज पहुंची नव घड़ी नव चोट कंकनी बाजूबंद की सुंदर शोभा नजर नीचे की ओर हुई तो नीली नाई को चढ़ लिया बिहाती चढ़ाव्यो अति सुंदर शीतलता ली चरण नगरों की सुंदर शोभा नखों का तेज चरण अंग में आई झांझरी घुंघरी कावी कजला और अनवट बिछुआ विशेषी
सुंदर नूरी शोभा, रूप फेर फेर आप शिराजी श्यामा जी के, नख से शिख तक के इन अलौकिक स्वरूप श्रृंगार को निरख रही है। पिया जी का नूरी स्वरूप श्रृंगार, पिया जी की पाक की नूरी शोभा, श्यामा जी की राखड़ी की सुंदर शोभा, श्यामा जी की माथी पर आई बिंदी की शोभा और बिंदिया की सुंदर शोभा, उनकी नासिका में आई बेसर, उसकी लालिमा से मानो आसमां जो लालवी लालिमा मानिक रंग में खिल उठती है। मेरी युगल स्वरूप श्री राज श्यामा जी, उनकी मीठी छवि और उन समय की शोभा तो अति प्रिय, जब श्री राज जी बड़ी प्यार से श्यामा जी की ओर में रखते हैं और श्यामा जी आधे घूंघट की ओर शिवराज जी की ओर नजर करती है। उन समय की अलौकिक छप्पर वो अपलक निहार रही है। पिया जी के नख से शिख तक की इन श्रृंगार को तो अपलक निरख रही है। वो खुद को देख रही है कोमल जी में आप पिया शिरा जी श्यामा जी के चरणों में रो सिजदा कर रही है। पिया जी के अलौकिक स्वरूप श्रृंगार, उनकी मनमोहनी सूरत वो अपलक निरख रही है। पिया जी का अलौकिक स्वरूप श्रृंगार वो इन चरणों में बस जाना चाहती है। हे मेरे पिया, मुझे एक पल के लिए भी अपने चरणों से दूर ना कर। प्रणाम जी।